कौन सा पक्षी कान से देखता है? आपका ऑप्शन है 1 उल्लू, 2 शुतुरमुर्ग, 3 हरियल, 4 चमगादड़। सही जवाब है ऑप्शन 4 चमगादड़। चमगादड़ जब उड़ता है तो मुंह से उच्च आवृत्ति की ध्वनि निकालता है। इन तरंगों को पराश्रव्य ताउनरगे कहते हैं। ये ताउनरगे सीधी रेखा में चलती हैं। चमगादड़ के मुंह से निकली हुई ये ताउनरगे जब किसी वस्तु से टकराती हैं तो ये परावर्तित होकर चमगादड़ के कानों तक पहुंचती हैं। चमगादड़ के कान इन तरंगों के प्रति बड़े ही संवेदनशील होते हैं। इन तरंगों की सहायता से चमगादड़ों को पता चल जाता है कि कौन सी वस्तु कहाँ है और वे उनसे बचकर निकल जाते हैं।